नमस्कार मित्रों, सत्या प्रकाश मशीन टूल्स प्रेजेंट्स ऑटोमैटिक डिवाइडिंग टेबल और ऑटोमैटिक ड्रिलिंग मशीन। यह मशीन में आप ऑटोमैटिक ड्रिलिंग के साथ ऑटोमैटिक डिवाइडिंग भी कर सकते हैं। 2 होल से लेके 180 होल तक डिवाइडिंग कर सकते हैं। एक बार होल लगाने की लंबाई डाल दीजिए और कितने होल लगाने हैं वो स्क्रीन में आंकित कर दीजिए, तो बाद में मशीन ऑटोमैटिक ड्रिलिंग भी करेगी और डिवाइडिंग भी करती जाएगी, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं।